बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस अ फ्यू एक्सरसाइजेस ऑफ रेलेवेंट कॉस्ट एनालिसिस एंड लेट्स सी। दिस इज चैप्टर 11 फ्रॉम योर टेक्स्ट बुक एंड चैप्टर 11 एक्सरसाइज 17 रेलेवेंट एंड इररेलेवेंट कॉस्ट। सो इट इज अ बिट सिंपल एक्सरसाइज। आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस। डी सिजारे कंप्यूटर्स मेक्स 5200 यूनिट्स ऑफ अ सर्किट बोर्ड CB76 at a cost of $280 each. Variable cost per unit $190. Fixed cost per unit is $90. PH Electronics offers to supply 5200 units of CB76 for $260. If D. Cesare buys from PH, it will be able to save $10 per unit in fixed cost. Yani agar डी सिजारे ये ऑफर कबूल कर लेती है पीच से, तो ये अपनी टोटल फिक्स कॉस्ट में से सिर्फ जो है $10 पर यूनिट को सेव कर सकती है। यानी ऐसा करने से ये $10 को अवॉइड कर सकती है, इस $10 को अवॉइड कर सकती है, बचा सकती है, होने से रोक सकती है, बट कंटिन्यू टू इंकर द रिमेनिंग $80 पर यूनिट। सो शुड डी सेस accept peach offer, explain. So this is clear cut a make or buy decision. So let's see how we will be solving this problem. This is very simple exercise, and you have seen in the question there is variable cost, it is relevant, avoidable fixed cost, it is relevant, and purchase price is relevant. You may apply the conditions for the relevant cost. As you know, the cost should be regarding future, cost should be of future, and these should be different among the alternatives. So if you are going to make ke hak mein jo hai agar aap usko khud banate hain, to 190 jo hai wo variable cost hai, aur $10 make ki cost bahut interesting fact hai. Ye is wajah se yahan likhi gayi hai कि अगर आप खुद बनाते हैं तो आप बाय करने की सूरत में जो आपको $10 की फिक्स कॉस्ट है उसकी बचत होने जा रही है, वो आप इधर लूज कर देंगे। अगर आप मेक करेंगे तो आप एक $10 की अपॉर्चुनिटी को लूज कर देंगे। दैट्स व्हाई इट इज रेलेवेंट ओवर हियर। सो 190 वेरिएबल कॉस्ट एंड अवॉइडेबल फिक्स कॉस्ट $10. It has been added to the total, so $200 is the unit relevant cost. So clear cutly, it is clear that if you make, it will cost $200, and if you buy, it will be costing you $260. So this is our computers should reject peach offer. The $80 of fixed cost is irrelevant because it will be incurred regardless of this decision. ये हम पिछले कुछ एग्जांपल्स में भी शेयर कर रहे हैं कि फिक्स कॉस्ट जो है ये होनी ही होनी है। ये अगर हम मेक का ऑप्शन करें या बाय का ऑप्शन करें तो हर दो सूरतों में ये होनी ही होनी है, लिहाजा ये इररेलेवेंट करार पाई। इररेलेवेंट होने के लिए दो कंडीशन हैं, द कॉस्ट शुड बी रिगार्डिंग फ्यूचर, इस पर तो पूरा उतर रही है, बट पहली दूसरी कंडीशन के इट शुड बी different among the alternatives. It is not different among the alternatives. This fixed cost of $80 is not different among the alternatives. It is same among the alternatives. So it has been excluded from our values which are taking part in the decision making. When comparing relevant cost between the choices, piece of offer price is higher than the cost to continue to produce. So lehaza company ko chahiye DCRA computers ko ke wo making jo kar rahi hai usko continue rakhe. Now let's move on to the second part of this exercise. Allen Manufacturing is deciding whether to keep or replace an old machine. It obtains the following information. Examples में हमने जो है theoretically जब हमने इसको पढ़ा था तो हमने जो है ये एक example देखी थी, ये बिल्कुल उससे मिलती जुलती है, to keep the old machine or to buy the new machine. तो ये जो data है ये सामने हमने अपने table में जो है jot down किया हुआ है. This is available data given in the exercise. तो ये वो डाटा है जिसकी मदद से हम इसमें से रेलेवेंट डाटा को फाइंड आउट कर लेंगे और इररेलेवेंट को इग्नोर कर देंगे।
तो ये आपको गिवन है, ओरिजिनल कॉस्ट दोनों की गिवन है, यूजफुल लाइफ गिवन है, करंट एज भी गिवन है, और अब बकाया जो उन दोनों एसेट्स की ओल्ड मशीन की जो लाइफ रह गई है, और अगर हम नई मशीन खरीदेंगे उसकी जो है एज वो आपको बताई गई है। तो एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन है, बुक वैल्यू है, करंट डिस्पोजल वैल्यू है, तो ये सारी चीज़ें जो है हमारे सामने अवेलेबल है। एनुअल ऑपरेटिंग कॉस्ट जो है वो भी अवेलेबल है, याद रहे आपके सामने ओल्ड मशीन जो है उसकी ऑपरेटिंग कॉस्ट थोड़ी सी ज़्यादा है, शायद इसीलिए कंपनी ने न्यू मशीन खरीदने का फैसला किया कि इसके अंदर जो है वो ऑपरेटिंग कॉस्ट कम हो जाएगी। तो करंट डिस्पोजल वैल्यू भी अहम चीज़ है क्योंकि ये फ्यूचर से रिलेटेड है। लेट्स सी हम क्या क्या जो है वो इसमें रेलिवेंट कॉस्ट को फाइंड आउट करते हैं। सो दिस इज द रिक्वायरमेंट ऑफ द क्वेश्चन। एल एन मैनुफैक्चरिंग यूजेस स्ट्रेट लाइन डेप्रिसिएशन, इग्नोर द टाइम वैल्यू ऑफ मनी एंड इनकम टैक्सेस। ऑब्वियसली चूंकि ये 3 ईयर्स का सिनेरियो है, 3 ईयर्स पे मुहित जो है इनफ्लोज एंड आउटफ्लोज का मसला है, कॉस्ट एंड बेनिफिट का मसला है, तो इसमें टाइम वैल्यू ऑफ मनी एक्चुअली तो आती है, लेकिन यहाँ पे आपको आसानी की खातर कहा गया कि आप इसको इग्नोर कर दें। शुड एल एन मैनुफैक्चरिंग रिप्लेस द ओल्ड मशीन, दिस इज रिक्वायरमेंट ऑफ द क्वेश्चन। यहाँ पे अगर बात टाइम वैल्यू ऑफ मनी की आ ही गई है, तो एक चीज़ आप लोगों के साथ शेयर करता चलूँ कि ये आप लोगों ने अपने कैपिटल बजटिंग में, फाइनेंस के कोर्सेज में जो है आप इसको पढ़ते हैं कि आपने डिस्काउंटेड कैश फ्लो एनालिसिस किया, प्रेजेंट वैल्यूज फाइंड आउट कर ली और फिर नेट प्रेजेंट वैल्यू फाइंड आउट किया, उस सब के बैकअप पे ये रेलिवेंट कॉस्ट एनालिसिस मौजूद होता है या पढ़ते हैं। तो ये समझ लें कि कैपिटल बजटिंग से एक स्टेप पीछे हैं आप, और इसमें जो ही आप टाइम वैल्यू ऑफ मनी लगा देंगे तो ये आपका जो है वो टू फाइंड आउट द प्रेजेंट वैल्यू ऑफ योर प्रोजेक्ट्स और योर इन्वेस्टमेंट अप्रेजल्स, कैपिटल बजटिंग, तो ये वही चीज़ ही है, उसी की जानिब आप जा रहे हैं। तो लेट्स सी अब हम इसमें देखते हैं रेलिवेंट कॉस्ट जो है वो क्या क्या है और सोल्यूशन की जानिब चलते हैं। तो अब हमारे पास इसमें दो ऑप्शंस आ गए, वन इज कीप एंड द सेकेंड वन इज रिप्लेस। क्या हम पुरानी मशीन को रखें या जो है हम नई मशीन को परचेज कर लें, कीप और टू रिप्लेस। सो पहली चीज जो रेलिवेंट है वो ऑपरेटिंग कॉस्ट है दोनों में। पहली बात यह है कि रिगार्डिंग फ्यूचर है और डिफरेंट है, इसलिए हमने 3 सालों की जो ऑपरेटिंग कॉस्ट है पुरानी मशीन की उसको 3 मल्टीप्लाइड बाय व्हाट्स एवर इट वॉज, हमने उसको मल्टीप्लाई किया, सो इट कम्स आउट टू बी 52,500 डॉलर्स। 3 साल की ऑपरेटिंग कॉस्ट जो अगले 3 सालों में पुरानी मशीन की होने जा रही है वो 52,500 है। और इसी तरीके से अगर हम रिप्लेस करेंगे, न्यू मशीन खरीद लेंगे, तो न्यू मशीन की ऑपरेटिंग कॉस्ट जो है 46,500 है। तो ये दोनों कॉस्ट हैं और इसका डिफरेंस जो है वो 6,000 आ गया, यानी कि कीप के जो है वो हवाले से कीप में खर्चा ज़्यादा है और रिप्लेस के हवाले से ये सेविंग है। तो हम अपने डिसीजन को डिस्कस कर रहे हैं कि अगर हम रिप्लेस के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचें, डिफरेंस विद रिस्पेक्ट टू रिप्लेस, ये तो लिख भी देते हैं, विद रेफरेंस टू टू रिप्लेस। सो डिफरेंस विद रेफरेंस टू रिप्लेस के अंदर जो है हम इसको देख रहे हैं कि ये 6,000 की हमारी इसमें सेविंग है। तो अब हम आते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। अच्छा, अब इसमें यह है कि करंट डिस्पोजल वैल्यू ऑफ ओल्ड मशीन, अगर हम डिस्पोजल वैल्यू ऑफ द ओल्ड मशीन को देखें तो ये रिप्लेस के हवाले से जो है हम इसको नोट डाउन ये कर सकते हैं कि 46,000 जो है वो कैश ऑपरेटिंग कॉस्ट है, और अगर हम नई मशीन खरीद लेते हैं तो हमें सेविंग होगी 2,200 डॉलर्स की। अगर हम नई मशीन खरीद लेते हैं, रिप्लेस कर देते हैं, तो हमें 2,200 डॉलर्स की सेविंग होगी, बचत होगी। तो ये 2,200 आपको जो इस वक्त नज़र आ रहा है ब्रैकेट्स में, ब्रैकेट्स में होने का मतलब ये है कि ये सेविंग है, और उसकी वजह यह है कि ऊपर जो कॉस्ट हैं वो जो है पॉजिटिव साइन के साथ लिखी हुई हैं, तो
कॉस्ट जो है वो खर्चा है, तो 2200 सेविंग है, ये रेवेन्यू है, बचत है एक तरह की, तो इसका साइन तो उलट ही होना चाहिए ना ऊपर वाली कॉस्ट के हवाले से। जैसे कि जब हम रिप्लेस करेंगे, न्यू मशीन परचेज करेंगे, तो ये 9000 डॉलर्स की आती है, तो ये जो है हमने इसकी वैल्यू निकली। अब हम इन दोनों सिनेरियोज का टोटल कर लेते हैं, तो टोटल रेलिवेंट कॉस्ट जो है, अगर हम पुरानी मशीन को रखें तो 52,500 कॉस्ट आएगी तीनों सालों की, और अगर हम रिप्लेस कर देते हैं, नई मशीन खरीद लेते हैं, तो 53,300 जो है वो हम जो है कॉस्ट हमारी आएगी। इस तरह से 800 के फर्क से हम इस नतीजे पर पहुंचते हैं कि एलन मैन्युफैक्चरिंग शुड कीप द ओल्ड मशीन। अब इसमें कुछ अदर फैक्टर्स भी आ जाते हैं, उसमें ये आ सकता है कि अगर तो नई मशीन के साथ क्वालिटी के ऊपर बहुत कुछ बेहतर फर्क पड़ता है, और अगर उसके ज़रिए हमारी कुछ सेल्स में बहुत ज़्यादा इजाफा हो सकता है, ये एक और फैक्टर है, हो सकता है इस फैक्टर को मद्देनजर रखते हुए इस डिसीजन में कोई तब्दीली की जा सकती हो, क्योंकि 800 डॉलर्स का फ़र्क कोई बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं है, और अगर उस फ़र्क की वजह से हमारी प्रोडक्ट की क्वालिटी बहुत बेहतर हो सकती है, तो माइट भी जो है कंपनी की सेल्स में इजाफा हो सकता है। मैं इस तरफ नहीं जाता कि प्राइस में इजाफा कर दिया जाए, लेकिन यह कि अगर हम ये भी कहें कि सेल्स में भी इजाफा हो जाए, तो ये कंपनी के लिए बहुत अच्छा है। ये अदर फैक्टर्स में आप नोट डाउन कर सकते हैं, और प्राइसिंग डिसीजन करना और क्वालिटी की वजह से सेल्स में इजाफा हो जाना, दिस इज़ आवर पार्ट ऑफ द स्ट्रेटेजिक एम्फेसिस। तो हम कॉस्ट अकाउंटिंग विद अ स्ट्रेटेजिक एम्फेसिस देख रहे हैं, रेलिवेंट कॉस्ट एनालिसिस देख रहे हैं, विद स्ट्रेटेजिक कॉस्ट एनालिसिस देख रहे हैं, ठीक है, विद ऑल ऑफ द स्ट्रेटेजिक एम्फेसिस। तो इस तरीके से ये डिसीजन थोड़ा सा चेंज भी हो सकता है। तो बहरहाल अगर सिर्फ और सिर्फ नंबर्स की बात की जाए, तो शुड कीप द ओल्ड मशीन, दिस इज द डिसीजन। सो दैट्स ऑल फॉर नाउ, दिस इज अ फ्यू एक्सरसाइजेस, सो मे बी वी विल बी कमिंग विद अ फ्यू मोर एक्सरसाइजेस ऑन द सेम टॉपिक। टिल देन, अल्लाह हाफिज़।